तो दोस्तों आज ही हमारे भैया आए हैं शेरपुर ढोटी से और इन भैया ने हमारे पास से लिया है HP का लैपटॉप, मात्र 4000 रुपये का लैपटॉप। 4 GB रैम, 500 GB हार्ड डिस्क के साथ में, इंटरनेट, टाइपिंग वगैरह फुल वर्किंग लैपटॉप है। ओके कंडीशन लैपटॉप एकदम। ये लीजिए भैया, कैसा लगा लैपटॉप आपको? बढ़िया लगा भैया। और रेट कैसे लगे भाई आपको? रेट भी बहुत अच्छे हैं भैया आपकी दुकान पे तो आगे। और लैपटॉप कैसा, कंडीशन कैसी लगी आपको? भैया सफा है। तो भैया हमारी शॉप का एड्रेस है मंडी धनौरा, एक बार आके विजिट जरूर करें। सभी तरीके के लैपटॉप